ये तो खत्म ही नहीं हो रहा। अंकल फील कूल, वो रिलैक्स फील कर रहे थे। अंकल फील कूल। बाबा बादल आ रहा है, तुमको समझ नहीं आ रहा है, हम तुमको अबे अब ऐसा नहीं बोलो, अभी और बारिश नहीं सह सकते। देखो पीछे बादल आ रहा है, अभी यहाँ तक जाओगे फिर पूरे गले गले तक जाओगे। Where is the Pakistan Air Force? We need to the कश्ती। अबे धक्का लगाओगे तो गीले हो जाओगे।